दूधिया गला की नहीं। हाँ। दाल दूधिया चिकन बन गया कि नहीं? बन गया बन गया बन गया। बन गया। जरा टेस्ट करता हूं ना मैं इसको। टेस्ट करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, वेलकम टू अनदर वीडियो। और आज शब्बे बारात है, तो आज की रात बहुत बड़ी है, तो मेरी बहन और मैंने डिसाइड किया, हम लोग सब डिसाइड किए, तो आज हम लोग बनाने का है दाल दूधिया और चिकन। और हम लोग को दाल गोश्त याद आती है, इसके लिए मैं भूल जाता हूँ, तो मैं मतलब रीटेक करके मतलब ये मेरा तीसरा रीटेक होगा। तो हम लोग दाल दूधिया और चिकन बनाने वाले हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ये गुलाब का पत्ता मेरी भांजी ने लेके आई, नजीरा, तो इसके लिए हम लोग ने फिर नई चूल्हे में हम लोग ने पूरा सजा दिया मेरी बहन ने गुलाब के पत्तों से। जा स्टार्ट करें वीडियो। स्टार्ट करें। ये मसूर की दाल है, 400 ग्राम रहेगा ना ये। दाल को भी अच्छे से क्लीन कर दिया हम लोग ने, डाल दिए दाल दूधिया और चिकन। दाल गोश्त नहीं है, दाल दूधिया और चिकन है ये। टमाटर 4 है, हरी मिर्ची तो आपके टेस्ट के हिसाब से आप लोग लो। ये 2 प्याज है, ये पूरा मैं डाल रही हूँ। हल्दी 1 चम्मच। क्या ऑयल है थोड़ा सा? हाँ। डाल दो। तेल डालने से दाल अच्छे से गल जाता। अच्छे से गल जाता है क्या? स्वाद अनुसार नमक। नमक ज्यादा खाना नहीं चाहिए, थोड़ा थोड़ा खाओ नमक। अच्छे से मिक्स कर देने का। रख देंगे बॉईल होने के लिए। हाँ, अभी रख देंगे। ये लौकी है, ये जब तक मतलब बॉईल हो जाएगा, जब तक ये दूधिया भी कटिंग हो जाएगा ना। दूधिया लौकी जो भी बोलते हैं हम लोग इसको दूधिया ही बोलते हैं। चलो ठीक है, कटिंग करते जब तक है ना, जब तक बॉईल हो जाएगा ना। कितना भाई? आधा किलो चिकन है ना? आधा किलो चिकन। ये ऑलरेडी क्लीन कर दिया हम लोग अच्छे से, ऑलरेडी क्लीन हो गया मस्त। Just then. ओ हो गया? नहीं, अभी थोड़ा गलना है ना दाल। वो थोड़ा गलना है, अच्छे से गलना चाहिए ना माँ। एकदम गलना चाहिए। ओके चलो बंद कर दो फिर। A few moments later. दाल अच्छे से गल गई ना? हाँ, अच्छे से। ये देखो, दाल अच्छे से गल चुकी है, तो अभी क्या करेंगे हम? अभी तेल अच्छा गरम हो गया, तो अभी मैं डाल रही हूँ जीरा। अभी डालूंगी प्याज। अच्छा लाल होना चाहिए प्याज। उसके बाद में? उसके बाद में चिकन डालेंगे। ओके। कि उसके चिकन बाद के में बाद जितना भी मसाला है वो पूरा जो भी रहेगा। मसाला उसमें डालेंगे। ओके। क्या कर रहे? दाल घोट रहे? दाल घोट रहे। दाल घोटना चालू है। मतलब प्याज लाल होने के बाद में सब कुछ काम होएगा। ये देखो, A few inches later. अच्छे से हो गया ना लाल? मस्त हो गया। लाल हो गया। अभी क्या? चिकन डाल रही है अभी। तो बाद में डालेंगे, बाद में डालेंगे। नहीं तो जल्दी से एकदम सॉफ्ट हो जाएगा वो, एकदम गल जाएगा ये पूरा। तो इसके लिए बाद में डालेंगे। बाद में डालेंगे। ये घर का पीसा हुआ अदरक लहसुन कितना डालेंगे? 2 चम्मच। क्या हुआ? सब सूखना चाहिए। ये चिकन का पानी छूटता ना इसमें। अच्छा, ये सब सूखने के बाद में फिर हम लोग मसाला पाउडर डालेंगे। ओके। अच्छा अच्छा अच्छा। स्वाद अनुसार नमक डाल दो। थोड़ा से कोथिमीर डाल रही हूँ और थोड़ा से पुदीना। अच्छा, थोड़ा कोथिमीर और पुदीना बस ना? अभी क्या करने वाले? अभी मसाला डालूंगी। अभी चिकन का पानी अच्छा सूख गया, तो अभी डालेंगे मसाला पाउडर। अभी मसाला देख ना, तेल ऐसा ऊपर आया, देखते हैं। अच्छा अच्छा, ओके ओके। ये पूरा 1 टीस्पून है हल्दी, गरम मसाला पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और मिर्ची पाउडर, व्हाइट काली मिरी पाउडर डाल दो। मस्त मसाला की खुशबू आ रही है, जबरदस्त।
कलर कितना खूबसूरत है देखो। जबरदस्त है, जबरदस्त है। अभी क्यों पानी डाल रहे हैं? ये तो मसाला जल जाएगा। अच्छा, इसके लिए थोड़ा सा पानी डालना जरूरी है। तो इसमें क्या मसाला भी अच्छे से पक जाएगा। ओके, ये चिकन के साथ में अच्छा मसाला पक जाएगा ना, उसके बाद में हम लोग डालेंगे दूधिया। दूध यानी कि लौकी। ओके, Just then. अच्छे से भून गया ना? बन गया। हाँ, अभी दूधिया डालेंगे। अभी डालेंगे लौकी। देखो मसाला अच्छे से भून गया है, अभी डालेंगे हम लोग लौकी। अच्छा बारीक हो गया ना दाल। दाल भी अच्छा मैश हो गया, मस्त अच्छे से हो गया। अभी दूधिया डाली हूँ ना मैंने, दूधिया चिकन मसाला सब अच्छे से मिक्स होना चाहिए। मिक्स होने के बाद में ये अच्छा पकना चाहिए। इसका ही पानी छूटेगा? दूधिया का पानी बहुत छूटेगा ना। अच्छा। थोड़ा से धनिया डाल रही हूँ। मेरी बहन को धनिया इतना पसंद है कि हर रेसिपी में भर भर के धनिया कोथमीर रहता ही है। थोड़ा से पुदीना ये रहता ही है। मैं तो बोलता हूँ मत डालो ज्यादा, फिर भी डालती रहती है। लेकिन आप लोग अगर डालेंगे कोथमीर पुदीना तो आप लोग ना अपने हिसाब से डाला करो। मेरी बहन ने कुछ ज्यादा ही डाल दिया इसमें, मुझे ऐसा लग रहा है। नहीं बराबर है। अभी लास्ट में क्या है? कलेजी। कलेजी। Much later. दूध ही होगा तो दाल डालो। मेन तो दूधिया है, दूधिया थोड़ा सॉफ्ट हो जाना चाहिए। और दूधिया गलना चाहिए। हाँ, दूधिया गलना चाहिए, कच्चा है। ये देखना। इतना टाइम लगता है? हाँ डाला है। डाल दो। Just then. अभी बताओ दूधिया गला कि नहीं? हाँ। गला। अभी दाल दाल डालेगा तो फिर से दूधिया पकेगा ना, तो जब तक मस्त हो जाएगा ना। ये मस्त हो जाएगा। ओके, पूरा दूधिया गलने के बाद में दाल डालेंगे ना, फिर दूधिया पूरा घुल जाएगा। अच्छा ओके। फिर से मेरे मुंह से फिर से निकल रहा था दाल गोश्त बोल के। दाल दूधिया और चिकन है ये। दाल दूधिया चिकन देखो, ये गला के रखिए, दाल डालिए। फर्स्ट क्लास। देखो हम लोग पहले से गर्म पानी करके रखे कि इसमें ठंडा पानी नहीं डालना है ना अम्मा? ठंडा डालते ही नहीं। तो हम लोग इसमें गर्म पानी थोड़ा ऐड करेंगे, जितना रिक्वायर्ड है उतना ऐड करेंगे, ज्यादा नहीं। ये है करी लीव्स। अगर आप लोगों को रिक्वायर्ड है तो आप लोग ऐड करो, नहीं तो फिर स्किप कर दो, है ना? बराबर। हम लोग डाल दिए करी लीव्स क्योंकि इसमें खुशबू आती है ना अम्मा? बहुत खुशबू। बहुत खुशबू रहता है, वो हिसाब से हम लोग ने ऐड किया। अभी अभी दाल के साथ अच्छा पकेगा ना, और खुशबू आएगा। बहुत खुशबू आएगा। मस्त हो गया। अभी ये हो गया है दाल दूधिया और चिकन। अभी भी मेरे मुंह से दाल गोश्त नहीं कर रहा था कि हम लोग दाल गोश्त ज्यादातर बना दिया हम लोग इसमें, और इसकी रेसिपी ऑलरेडी अपलोड है दाल गोश्त की, उसकी भी जाके चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर देखो। ये हम लोग पहली बार बनाया ना ये दाल गोश्त, और ये सॉरी फिर से दाल दूधिया और चिकन ना पहली बार बनाया ना हमारा। पहली बार बनाए हम लोग चिकन का दाल दूधिया पहली बार बनाए। दाल दूधिया गोश्त। दाल दूधिया चिकन। तो पहले बना बना के आदत हो गया, रीटेक पे रीटेक हो गया पूरा। अभी ये दूधिया चिकन दाल अच्छे से पकना चाहिए। हम लोग कैरी इसके लिए डाल रहे हैं कि हम लोग इसमें इमली नहीं डाले। अगर आप लोग को डालना है तो आप लोग कैरी डालो या तो फिर इमली डालो, बराबर? नहीं, कैरी डालना चाहिए। डालना चाहिए। ओके, डाल दो। कैरी के सीजन में कैरी डालने का, इमली का सीजन में इमली डालने का। चलो डाल दिया हम लोग। बॉयल आना चाहिए। अच्छे से बॉईल होना चाहिए। A few moments later. दाल दूधिया चिकन बन गया कि नहीं? बन गया बन गया। बन गया। और चावल बनाने का बाकी है। चलो फाइनली देखो अपना दाल दूधिया चिकन बन के रेडी हो गया है। जरा टेस्ट करता ना मैं इसको। टेस्ट करना। इसके बिना रेसिपी अधूरी है। डाल दो कोथमीर पुदीना। देखो बहुत गर्म है। सब्सक्राइब करने के लिए बोलने का क्या बोलना है? लाइक से सब्सक्राइब करना और कमेंट भी लिखना। वो कमेंट भी लिखना हो। फिर से दाल टेस्ट करता हूँ। दाल खत्म हो गया। दाल बहुत ब्यूटीफुल बनी है। मेरी माँ बहुत हंस रही है। ये क्या है? दाल दूधिया और चिकन बनी है, तो वो जबरदस्त बनी है। अपने चैनल को वंस अगेन रिपीट करता हूँ, सब्सक्राइब जरूर करो। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। टिल देन बाय बाय, टाटा, अल्लाह हाफिज।